हेलो व्यूअर्स, मैं बना रही हूँ विंटर स्पेशल मिक्स वेजिटेबल सूप। ये बहुत अच्छा इम्यूनिटी बूस्टर है, साथ ही साथ ये आपको पूरे दिन के लिए एनर्जाइज करने में भी हेल्प करता है। तो हमें इसे बनाने के लिए चाहिए बंच ऑफ स्पिनच, 3 गाजर, 2 टमाटर, एक मीडियम साइज की प्याज, 2 आलू और थोड़ा सा अदरक, थोड़ा लहसुन चाहिए। तो पालक को इस तरह से मोटा मोटा कट कर लीजिए। गाजर और बाकी सारी सब्जियों को भी आपको मोटा मोटा कट कर लेना है। यहाँ पे मैंने बीट रूट की स्टेम्स को भी डाल दिया है सूप में, और 1 इंच का अदरक का टुकड़ा लेके उसे भी बारीक कट कर लेना है। 8 से 10 लहसुन की कलियों को भी इस तरह से डाल देना है आपको साबुत, इसको नहीं कट करना है। अब इसे हमें प्रेशर कुक करना है। तो सारी वेजिटेबल्स को प्रेशर कुकर में डालना है, 1 लीटर पानी डालना है और इसे प्रेशर कुक कर देना है। इसमें हमें 4 सीटियां देनी है। 4 सीटियों के बाद हमें इसे 10 मिनट तक धीमी आंच पे पकाना है। फिर आपको गैस को ऑफ करके इसे देखना है खोल के। तो बस सब सब्जियां इस तरह से गल जानी चाहिए, बिल्कुल मैश भी नहीं हो और गल भी जाए। तो ये सारी सब्जियां हो गई हैं, तो इसे इस तरह से छन्ने से छान लें और छन्नी की मदद से आपको सब्जियों का सारा जूस निकाल लेना है, मैश करते हुए चम्मच से। बस इसे मैश करते रहें और सारा जूस निकलता रहे सब्जियों का। जब तक जूस निकलता रहे तब तक इसे मैश करते रहना है। बस अब सारा जूस निकल गया है, तो अब हमें एक कढ़ाई लेनी है। कढ़ाई में सारा सूप छान लेना है और फिर फ्लेम को ऑन करना है। अब हमें काली मिर्च डालनी है अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, और सॉल्ट डालना है टेस्ट के अकॉर्डिंग। इसे अच्छे से मिक्स कर दिए और इसमें बॉईल आने तक इसे पकाना है। बस अच्छे से बॉईल आ जाए तो आपका सूप एकदम रेडी है। आप इसे गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा हेल्प करता है आपको, कोल्ड हो कफ हो उसमें भी, और बहुत ज़्यादा अच्छा इम्यूनिटी बूस्टर भी है। तो विंटर्स में तो इसे ज़रूर ट्राई करना चाहिए। मॉर्निंग में आप इसे ब्रेकफास्ट में ले सकते हैं, ये बहुत अच्छा रहेगा। तो इसे अब इस तरह से धनिया से गार्निश कर रही हूँ मैंने धनिया को बारीक चॉप नहीं करा है, ताकि दिखने में भी अच्छा लगे और खाने में मुंह में भी ना आए धनिया। तो बस सूप रेडी है, इसमें नींबू डालिए और इसे सर्व करिए। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। बाय।